एंड कंपनी इन द वर्ल्ड। आपको ये बताना चाहता है कि ड्राइवर के लिए पूरा जो ड्राइवर उनके लिए क्या सोचते हैं? Now, for me, I would like to thank the drivers for Torwatch, because what's happened is there is inside any company there is people who bring money and there is people who spend money. Yes, there's two parts of it. हर एक कंपनी में ऐसे बंदे होते हैं जो एक पैसा कमा के लेके आते हैं और दूसरा दबाते हैं. So for us, there is only one part of this company who go outside in the heat or whatever bad conditions they have outside, and they generate the money, which is the drivers. They go outside with the truck, they make a load, they drive it, they make money, which is paying for all the utilities and paying my salary, your salary, his salary, and salary. जो सब ड्राइवर लोग काम करते हैं वो अपना गाड़ी में जाते हैं लोड करके लेके आते हैं ना सोते हैं ना गर्मी में जाते हैं जो पैसा कमा के लेके आते हैं तो हम लोगों का पूरा सैलरी आए. So the drivers is number one money generates inside companies. There. जो इस कंपनी में पैसा कमाने वाले वो ड्राइवर हैं. Got it? Number two is the workshop. Number two was the mechanic. उसके बाद मैकेनिक लोग हैं. Number three is the head office. And the head office, they take this money. We don't see it. We just like you. And of course, they arrange this money to pay for the rent, or to pay for the parts, or to pay for the salary, or for the diesel, or for the tires. This has to be expenses. Expenses that have to be paid, right? अभी तीसरे नंबर पे हेड ऑफिस है. हेड ऑफिस में जो ये पैसा जाता है जो हम लोगों को मालूम नहीं है वो सब लोगों के लिए अरेंज करता है. सबका सैलरी देखता है, जो गैरेज का खर्चा है, रेंट है, सब कुछ मैनेज करते हैं. Good. So far you have to put in your mind that you are important to us as much as more than you actually think. अभी आप लोग क्या सोचते हो उससे भी ज्यादा आप लोग हमारे लिए इम्पोर्टेंट. That's why I'd like to thank you. Did you actually, the way you act right now, is this a respect? Like he's standing. It's fine. Tell him please to sit in his seat. Now let me tell you something else. Just give me. We have a long chart to talk about. We have a long list to talk about. Before you judge anybody, you have to listen to two sides. Correct? When there is a problem between any two people and anywhere in the world, they don't judge anybody. They bring two people and the judge sits in the middle. He listens to this and he listens to this. Correct? अभी दो लोगों के बीच में कोई अगर मुश्किल होता है वो जज के पास जाते हैं तो जज उन दोनों को बिठाता है एक एक करके सुनता है दोनों का बात. Now you speed up a little bit. You took a fast action. You listened only to your side. You didn't know our side. अभी क्या होता है कि जो आप थोड़ा जल्दी में आ गया अभी आप पहले पूरा हमारा बात भी सुनो फिर आप लोगों को मौका मिलेगा. We are not asking for a long time. Give me an hour. Let me explain the garage side. Let me show you a video. Let me tell you what problems do we have inside the garage. Okay? And then after that, if you have any questions or if we did treat you bad unfairly, that is my boss. Tell him. फिर बोलो क्या मुश्किल है उसमें. अगर आप लोगों के साथ कोई अनफेयर हुआ है तो आप लोग उसके मिस्टर मैन के साथ अभी रिपोर्ट करो. वॉच दिस एंड ब्लैक कलर. दिस इज द लिस्ट वी हैव टू टॉक अबाउट एंड वी हैव टू टॉक अबाउट दिस एंड द लास्ट थिंग इज गोना बी क्वेश्चंस. ये सब बात खत्म होने के बाद आकर मैं आप लोगों को सवाल करता हूं. सो सब पर जो क्वेश्चन टू द एंड ओके आफ्टर आई क्लियर मायसेल्फ. यस गाइस, आखिर में आप लोग अपना सवाल पूछो उसके बाद जो भी सवाल रहेगा मैं उनको बात करके सुनूंगा. Now, we
we need anybody who works in any environment, he's supposed to have a comfortable, safe environment. Not more than this. I'm asking for comfortable and safe. But आप लोग कोई भी किधर भी किसी भी हालात में काम करते हैं आप लोगों को ये चाहता है कि आप सेफ काम करें Do you all agree with this or? आप लोगों को ये सही लगा या नहीं Yes so if you go to your truck and the AC is not working that's not comfortable it's safe but it's not comfortable environment Yes कभी आप लोग अपना गाड़ी में जाता है फिर वो एसी काम नहीं करता है तो वो सेफ तो है लेकिन वो कंफर्टेबल नहीं आप लोगों के लिए आरामदायक नहीं Is that correct? Correct. If you have a diesel tank, that's not safe. Correct? अभी डीजल टैंक ठीक है वो सेफ है या नहीं सेफ है So there is some chairs. Yes, focus with me. So don't go bring chairs. Go bring some more chairs. Is that right? If you have a diesel leak, that's not safe. Yes? Diesel leak है, वो safe नहीं है. Good. So for you, as your environment, as where do you go to work, you want to have this two reasons for you. Minimum, you need this two to go to work, which is safe and comfortable. Now, what is wrong if we asking for the same thing as a workshop? We need safe and we need comfortable. ये दो बातों में ही जाएगा आप लोगों ने ये बात समझता है कि आरामदायक और सेफ गाड़ी चलाना है वही बात हम लोगों को बोलता है उसमें क्या गलत है Now, if you think that we went and we judged, some of the drivers, I know they have a problem with us. If you think that we judge you so fast, you can ask Rami how many times, you can ask me all, you can ask the head office, how many times we complained about, for example, which is the biggest problem I have inside the garage, speeding. You guys, you don't understand how bad it is. अभी गैरेज के अंदर जो सबसे बड़ा मुश्किल आप लोगों से है वो गैरेज के अंदर गाड़ी का स्पीड है आप लोगों से कितनी बार बहुत सारे ड्राइवरों को उसके साथ बात किया है रामी के साथ बात किया मिस्टर मेहल के साथ बात किया कि गाड़ी गैरेज के अंदर स्पीड नहीं कर रहा है Now if I talk, if I go, if you come to me and you talk, if I go with my car or if I go for example to your truck and over there I start playing with your stuff and you come to me first time and you say why don't touch my stuff it's a bit dark and then the next time I go and I play with it and then you come and you say don't touch my stuff and then I did that again and again what's going to happen to you are you going to be calm or are you going to be abhi ye aap logon ka kisi ka koi cheez hai kisi ka gaadi mein bhi jayega uska andar jaake samaan se chhedkhani karega aap ek baar bolega rahib ye nahi karo ho jayega के बाद वो फिर छेड़खानी अंदर जाके गाड़ी के सामान में करेगा ऐसा दो तीन बार करेगा तो आप लोगों को गुस्सा आएगा या नहीं आएगा Yes so it's the same thing and we told the drivers not one time not two times not 20 times please don't speed may they come to me Rami come and he said there is no sign we bring sign and we put 5 km inside the door and we put inside the garage 5 km yet the driver speed and by the way from this has happened This problem started over six months ago. And I was so patient. I only hit one driver with ticket. Only one time, which is last week. He was speeding. I couldn't control it. अभी ये जो स्पीड का मसला है पूरा पिछले छह महीने से चल रहा है और बहुत से ड्राइवरों ने फिर कंप्लेन किया था इधर कोई साइन नहीं है कितना स्पीड में जाना है तो वो उधर हम लोगों ने बोर्ड लगाया कि 5 किलोमीटर की स्पीड से ज़्यादा अंदर गैरेज में गाड़ी नहीं जाना चाहिए Do you understand that? Now there is reason, I'm not bloody controlling, we don't want to control it. But the reason we told you not to speed is not only for our safety. If you touched any mechanic, we have a truck, and the truck is not a joke, that's metal. If you touched anybody and you just hurt them, you're getting smashed. ये जो आप लोगों की सेफ्टी के लिए नहीं है बाकी मैकेनिक लोगों की सेफ्टी के लिए भी है जो गैरेज में इधर चलते फिरते काम करते हैं Is that correct? और आप लोग अगर किसी को भी इधर गैरेज में अगर टच हो गया तो वो ड्राइवर का करियर भी खत्म हो सकता है सर तो प्लीज लेट अ पॉइंट लेट अ पॉइंट या चाय एवरीवन एंड इट विल बी अगेन गाइस द टी विल कम जस्ट स्टे न्यू सीन द गाय हु विल बी ओके ये रखा है ये क्या है वो आप लोगों को सबको इधर
prepare for it better. Now, just please bear with me, guys. Please have respect. Just pay attention to us. Just pay attention. I know that maybe some of you are bored right now, but this is important because what's happened is now, by best and the request of the head office, they say they want you to know all the rules and regulations inside the garage. So after that, you have no excuse to break the rules inside the garage. और जो भी ड्राइवर लोग हैं उनको जो भी रूल है सब मालूम होना चाहिए इसके लिए आपका जी मीटिंग रखा है गुड नाउ सम ऑफ यू विल टेल मी ओके 5 किलोमीटर इज टू लो 5 किलोमीटर इज नॉट वी हैव दिस 5 किलोमीटर फॉर अ बिग रीज आल्सो ये आप लोगों को ये लगता होगा कि गैरेज में 5 किलोमीटर का स्पीड है जो वो बहुत ही ज्यादा कम है लेकिन उसका बहुत बड़ा एक रीजन है वो आपको बताएगा Now, guys, inside the workshop, I have welders. You know the welders? Welders, guys. Just do it. Guys, listen, leave the video now. Just focus on me. We have welders. You know what's the welders? Well, now what happened with the welders? The problem with the welders that they, you know, the welders they have big thick glasses. Yes, black. Now the problem with the welders the fire, you know, they have the welding machine and the heat and the light is so intense. It's worse than looking at the sun. जो बेल्डर लोग काम करते हैं जो वेल्डिंग करते हैं उसमें से जो आग निकलता है वो आंखों में उनके जाता है जैसे आप लोग सीधा सूरज को देखता है फिर बाद में कुछ दिखाई नहीं देता Now the problem is that those were turn number right. Now the problem is the builders, they are working here. Yes, in this side. अभी समझो इधर बेल्डर लोग काम कर रहा है And the doors right there, where you come with your truck for diesel. अभी उधर एक दरवाजा है जिधर से डीजल के लिए गाड़ी आता है एंड द वॉशरूम इज देयर इस साइड में वॉशरूम है नाउ दोस गाइस दिस व्हाट दे डू एग्जैक्टली आई वॉच दे कीप वेल्डिंग फॉर फ्यू मिनट्स एंड व्हाट्स हैपेंड द इंटेंस हीट इट जस्ट किल्स देयर आईज एंड किल्स देयर स्किन सो दे कैन सी फॉर एट लीस्ट मे बी 5 सेकंड दे कैन सी अभी जो मूल काम कर रहे हैं यहां से देखा हुआ बात है जो जो वेल्डिंग का काम कर रहे हैं हीट निकलता है उसके बाद उनको तकरीबन 5-6 के लिए कुछ भी दिखाई नहीं देता एंड दे नीड टू गो कंटीन्यूअस दे नीड टू गो टू द वॉशरूम टू वॉश दे नीड उन्हें तो ये वॉशरूम जाने में हाथ धोने के लिए जरूरत है पुट योरसेल्फ इन हिज प्लेस इट्स टू हॉट आउटसाइड इट्स ऑलमोस्ट 40-50 डिग्रीज एंड ही इज वेयरिंग कवरऑल हेवी कवरऑल टू हैंडल द फायर प्लस हेवी ग्लव्स टू हैंडल द फायर यस बाहर कितना गर्मी है 50 डिग्री का गर्मी है उसके ऊपर कवर ऑल भी अपना डाला हुआ है हैंड ग्लव्स भी डाला हुआ है आग से बचने के लिए ओके प्लस ही इज मेकिंग अ टॉर्च व्हिच इज समटाइम्स मे बी रीच अप टू 2000 डिग्री और ये वो टॉर्च क्या बात करता है वो 2000 डिग्री तक उसका टेंपरेचर जाता है दिस इज इनफ टू मेल्ट योर फ्लश टू द बोन दिस इज इनफ हीट टू मेल्ट योर बोन्स इतना टेम्परेचर जो है वो आप इंसान का हड्डी को मेल्ट करने के लिए एंड बिकॉज़ ही कैन नॉट सी व्हाट ही डू इज ही जस्ट ब्लाइंडली ही जस्ट लीव एवरीथिंग एंड ही वॉक ही कैन नॉट सी ही कैन सी ही इज गोइंग टू द वॉशरूम ही हैज टू ओपन हिज आईज यस ये वो काम करके आता है तो उसको कुछ भी ऐसा थोड़े टाइम के लिए दिखाई नहीं देता है तो उसको बाथरूम जाने के लिए जरूरत है एट द सेम टाइम यू कम विद योर थॉट उसी टाइम पे उधर से कोई गाड़ी आ जाता है Now you think that he see you, he doesn't see you. अभी आप लोग गाड़ी में बैठा देख के सोचेगा कि वो बंदा जो जा रहा है वो उसको दिखाई दे रहा है. Now I'm not talking about one guy. I'm talking about 40 guys. And tomorrow they're gonna be 100 guys for this building session. इधर से एक बंदे का बात नहीं कर रहा है इधर पूरा अभी 40 और बैठे लोग हैं. So the movement is 24 hours. And by the way, they're gonna go 24 hours. So they're gonna be day and night.
अभी इधर ये जो रात का काम है वो 24 घंटे चालू मुझे पता है सो जस्ट जस्ट पुट योरसेल्फ देयर जस्ट इमेजिन इमेजिन यू आर नॉट गोइंग 5 यू आर गोइंग 20 एंड यू थिंक दैट ही सी इफ यू टच दिस इज वर्थ इट ये आप लोग ये सोचो कि वो आप लोग इधर गाड़ी गैराज में लेके आया है वो उसी टाइम में वो बेटर लोग काम करके होता और आप लोग सोचेगा कि उसमें वो बंदा आपको देख रहा है और आपका स्पीड 5 नहीं है 20 है गैरेज में तो उसको टच हुआ तो क्या होएगा सो द रीजन वी सेड 5 बिकॉज 5 इज द नॉर्मल ह्यूमन बीइंग वॉकिंग स्पीड 5 किलोमीटर का स्पीड इसके लिए रखा है क्योंकि जो इंसान का नॉर्मल स्पीड है वो 5 है I agree with you, you will be late when you make the U-turn and go out. Yes, you will be late for 1 minute or 2 minutes in your life. But trust me, we save you a lifetime out of this jobs. Or we will save you like we God knows what kind of trouble you can get. अभी आप लोगों को ये मानता है कि आप लोग इस वजह से लेट होता है लेकिन कितना लेट होएगा 2 मिनट 5 मिनट लेट होएगा लेकिन हम लोग आपको लिए ये पूरा जिंदगी का सेफ्टी है 5 मिनट लेट होएगा मुश्किल नहीं है लेकिन अब क्या मालूम खुदा ने आप लोगों को कौन सी मुसीबत से बचाना है Now, if you think that inside the garage or a workshop, there is no accident can happen, I used to work to manage a workshop in Musaffa, and literally, we have a trailer flipped on the side, in the middle of the garage, and he was not speeding. Speeding? No, just safety issue. You know, there was one guy, and he was making like a sharp turn, he flipped the trailer inside the garage. Now what happened is when this truck, with this driver and that mechanic, they make this mistake, the management or the owner, they didn't come and talk to the owner, they come and talk to me, the workshop manager. They said, it's your fault. तो किसी के पास नहीं गया उसका जो है उसका जो भी उसका बॉस है किसी के पास नहीं गया वो वर्कशॉप मैनेजर के पास आए क्योंकि वो बोलता कि उसका गलती है You understand? So you guys, I'm not saying like, you know, I was a driver too, I make mistakes, it's fine. I know that, you know, you are under tremendous pressure. You need to go, it's too hard for you, you wait at the casal maybe for 3-4 hours, and then you wait 3-4 hours for tire puncher to come to you, and then until you offload, it's too much work for you. We understand. But this has got nothing to do with the workshop. हम लोगों को मालूम है इसके लिए आप लोग बहुत ही ज़्यादा प्रेशर में काम करता है आप लोगों को लोडिंग के लिए इंतज़ार करना पड़ता है फिर अगर टायर पंचर हो गया तो 2 दिन का टायर गाड़ी के लिए इंतज़ार करना पड़ता है You understand? So just put it in the back of your mind that I understand literally exactly what kind of pressure you have through your daily work. I know that you need to fill diesel quick. I know that you have to go to the road before the closing time. I know that the police sometimes cause you too much trouble, you know. But at the same time, if you do not help us to make it safe environment, we cannot help you. We have no other money. मालूम है कि आप लोग कितना प्रेशर में काम कर आपको कितना जल्दी है डीजल फिल करना है डीजल फिल करके जाना है फिर गाड़ी करना है गाड़ी नो एंट्री से भी पहले निकलना है और पुलिस भी रास्ते में कोई मुसीबत है तो फिर उसको भी देखना है लेकिन अगर आप लोग वही सोच के इधर मन देखा करेगा तो कोई भी इधर एक्सीडेंट हो सकता है If you think that we treated you in some areas with disrespect, just wait until I show you the fullness. And what exactly some of the drivers did to actually make it extremely hard for us to operate. Operate like what? You know what, let's go to the beach. Let's go to the beach. I want to show you, now in your trucks, all your trucks, it doesn't have 5. There is no 5 kilometers. It says from 0 to 20. Bus, follow me. The speedometer in their trucks, it's only 0 to 20. जो गाड़ी का जो स्पीडो मीटर है वो 0 से 20 तक है यस यस गाइस दिस योर गेट चलो ना तो गाइस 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 ये गाड़ी का गेट है स्पीडो मीटर का योर कार गाइस Okay, most of your truck, it doesn't have, there is no 5, 0 to 20 only, 0 to 20, yes?
Yes? अभी इधर कोई भी मार्क्स नहीं लिखा है, इधर जीरो से बीस तक लिखा है, ऐसा है ना? There is no five. So मार्क्स नहीं लिखा है. Yes? Some of you ask, where is five? How do I know? कुछ लोग सवाल करते हैं कि पांच किधर है? Okay, five is right. This is five. This is five. एक नंबर है, ये जीरो के बाद एक नंबर है, वो पांच है. Now, if your truck doesn't have this line or this line or this line, I'll show you a video. I stand, guys, please, guys, we're not kids, come on. Now, I'll show you a video. I was walking beside the truck, and that's 5 kilometers per hour. That's what we want inside the garage. That's what I want to feel comfortable and safe. So, we have the video that I have 5 kilometers speed, the truck is going to go. We have the video that I have. Okay. There. That's 5 kilometers. Now, if you look at the video, I am walking. I am faster than the truck. That's 5 kilometers. That's what we want. That's how we're gonna feel safe inside the world. We are taking a video. गाड़ी से ज़्यादा तेज चल रहा है तो ये 5 किलोमीटर का स्पीड है, ट्रक का और इसका स्पीड क्या है, ये सेफ तेरी बॉलर हो रही तेरी बॉलर ये मीटिंग का मकसद क्या है? ये मीटिंग का मकसद ये है जो मैंने थोड़े दिन पहले किया था कि मुझे आप लोगों को बेहतर समझना है और आप लोग को मुझे बेहतर समझना है. मुझे मतलब मैं मेरे लिए तो आप भी सेम हो, मेरे लिए वर्कशॉप भी सेम है, मेरे लिए दोनों सेम है. ठीक है, जैसे घर पे मतलब कोई पूछेगा कि आपको दो बेटा है, दो बेटे में से आपको कौन सा ज्यादा पसंद है, तो ये इसका जवाब किसी के भी पास नहीं है. मेरे लिए दोनों बराबर है, आपके लिए दोनों बराबर है, सबके लिए. एक सेकेंड आप लोग हमारा बात सुनता नहीं, आप लोग हमारा बात मानता नहीं, आप लोग ये नहीं करते, आप ये हम लोग नहीं बोलते. पॉइंट हमारा ये है कि हम क्यों ऐसा कर रहे हैं आपके साथ, या ये हम क्यों आपको ये बोल रहे हैं कि आपको ये करना है. जब तक हम ये आपको नहीं समझाएगा आपको समझ में नहीं आएगा. जब तक हम बच्चा, एक छोटा बच्चा है, उसको बोलते हैं भाई वो गर्म चीजें उसको नहीं छो, ये इधर शौक लगेगा उसको नहीं छो, बच्चा उधर फिर भी हाथ लगाएगा. क्यों? उसको नहीं पता है कि वहां पे क्या हो रहा है. एक बार छू लेगा लेकिन वो छूने का नौबत नहीं आने बच्चा. इसीलिए कुछ गलत हो जाए उससे पहले हमको ये तसल्ली, हमको खुद अपने लिए ये तसल्ली चाहिए कि हमने कम से कम आपको सही तरीके से समझाया कि ये करने से ये होगा, ऐसा नहीं करो. उसके बाद में जो करेगा वो भरेगा, लेकिन कम से कम हमको ये तसल्ली होना चाहिए कि भाई हमने जो हमारा भाई है या जो हमारा हमारे साथ में काम करने वाला आदमी है उसको हमने ये समझा दिया है, बहुत अच्छी तरह से समझा दिया. अभी मैं आपको हम लोग जो ऑफिस वाला लैंग्वेज है ना वो साइड पे छोड़ते हैं. अभी ये 5 किलोमीटर, अभी मालूम है 20 में 4 भाग है, 5 किलोमीटर का ये लाइन है. किसको नहीं समझेगा? सबको समझेगा. बहुत कम जाए, बहुत कम लोग ऐसा है कि जिसने पढ़ाई लिखा ज्यादा नहीं किया, बहुत मतलब 100 में एक निकलेगा ऐसा कि उसको वाकई में नहीं मालूम. लेकिन कम से कम 20 ड्राइवर पूछे इसमें 5 दिखाओ मेरे को किधर है, तो उसका मतलब कि वो खेल रहे ना. ये मैं भी समझता हूँ, ये आप भी समझते हैं, सब लोग समझते हैं, लेकिन फिर भी हम लोग एक मौका दे रहे कि भाई वो जो एक आदमी है जिसको वाकई में नहीं मालूम है उसको समझाना हमारा फर्ज है. हमको नहीं मालूम है वो 20 में से एक कौन है, लेकिन इसीलिए हम सबको एक साथ बोला कि हम जो हमारा तकलीफ है या जो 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 गैरेज का तकलीफ है या उसको वो जो बोलना चाहता है वो समझा. अभी एक आदमी है जिसको उर्दू सही मालूम है, जिसको हिंदी सही मालूम है, वो
वो आपको बोलेगा भाई साहब चाय पीजिए। और एक आदमी है समझो साउथ इंडियन है या मलवाड़ी है जिसको जिसको हिंदी उर्दू नहीं मालूम हो क्या चाय पी लो, मतलब उसका भी वो उसके दिल से वो आपको ये नहीं बोल रहे मतलब आपके साथ रूड नहीं है या आपके साथ बदतमीजी नहीं कर रहे, लेकिन उसका भाषा ऐसा है ये हमको भी समझ में। वैसे ही कोई कोई पश्तो होगा या जिसने कोई कुछ ज्यादा तालीम नहीं किया उसको बोलने में थोड़ा रफनेस होएगा, ये हम लोग भी समझते हैं। तो गैरेज से भी अगर कुछ कभी ऐसा बात हो जाता है तो ये आप लोग भी समझ लें, शायद हो सकता है गर्मी है, शायद हो सकता है कि वो काम का प्रेशर है, शायद हो सकता है कि नहीं उसका भाषा ऐसा है, ये सब हम लोग को समझना है, एक दूसरे के लिए समझना है। और इसी वजह से मैं ये मीटिंग बार बार रखा हूँ कि इसमें किसी का गलती नहीं बता रहा हूँ, या आप गलत है या आप ही हमेशा ऐसा करते हो या आप ही हमेशा ऐसा करते हो, आपने ऐसा नहीं कर रहे ये नहीं बोल रहे, ऐसा करने से ऐसा होगा ये बताने का मकसद है। अभी यहाँ पे आ देखो ये गाड़ी आ रही ठीक है, अगर इसी का टर्न लंबा होगा और यहाँ पे फॉकलिफ्ट है, बहुत बार क्या होता है फॉकलिफ्ट के पीछे भी आदमी होते हैं कि जो फॉकलिफ्ट को बोलता है आओ आओ, यहाँ से ये नहीं देख रहे ये आगे का रास्ता देख रहे पीछे ट्रेलर आ रहे इस तरह फॉकलिफ्ट है, अगर बीच में आदमी है क्या होगा, ये रास्ते में नहीं होगा ये वर्कशॉप में होगा। क्यों होगा वर्कशॉप में, ये वर्कशॉप में क्यों होगा, आपने मार्केट में कभी गाड़ी चलाया भरा हुआ मार्केट जैसे इंडिया का या पाकिस्तान का भरा हुआ मार्केट होता है उसमें गाड़ी चलाया, उसमें आप क्या स्पीड से गाड़ी चलाओगे, ये उसी तरह क्योंकि मार्केट में आदमी लोग चलते हैं आदमी लोग होते हैं आदमी लोग शॉपिंग करते हैं आदमी अपनी धुन में होता है अपने काम के धुन में होता है अपनी खरीदी के धुन में होता है, वैसे वर्कशॉप में आदमी अपनी धुन में होता है। तो हम लोग सिर्फ आपको यही समझा रहे आप लोग से भी हम लोग बात करेंगे आप लोग से भी हम लोग पूछेंगे लेकिन जो हमारे पॉइंट्स है ना वो आपको एक बार समझा देंगे भाई हमको ऐसे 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 चाहिए। बाद में आपके जो पॉइंट्स हो सकता है हम लोग भी मैं ये नहीं बोल रहा हूँ ये सारे पॉइंट सही है, हो सकता है ये पॉइंट गलत है इसमें एक आध पॉइंट गलत है वो हम लोग आपसे समझ लें और फिर हम लोग डिसाइड करेंगे यार ये पॉइंट निकल जाना चाहिए ये पॉइंट सही है ये पॉइंट सही नहीं है या हम लोग बात करें ठीक है। Okay guys, okay. Now please just tell them this, please any comments or any questions, I will give you time to answer one by one if you want, but just give me the time to judge me, give me a time to explain my point of view, why I'm doing or why we are implementing these rules, and then we'll talk about your questions, because maybe whatever you can ask me, I'm going to be an expert. कि आप लोगों को कोई भी इससे कोई सवाल पूछना है कोई आप लोगों को परेशानी है कोई भी इस मीटिंग में अभी आप लोग थोड़े टाइम का टाइम मिलेगा इस टाइम में बोलना लाइट लाइट गाइस वी डोंट रेडी यू हैव टू गाइस कम ऑन वी आर नॉट किड्स मोस्ट ऑफ यू ओल्डर देन मी हम लोग बच्चे तो नहीं है आपस में थोड़ा बात अभी नहीं करो। So now let's listen here. We don't have time because most of us or some of us are Muslim and they need to go by 12:30. Yes. So let's try to make this quick so you can go. Okay? Okay. Now here is that. We were talking about the guys with the welding suction and all of this. Now this, look, it's too hot. They put umbrella on top of their head. Yes? Tell them it's too hot. They put umbrella because it's too hot. And this is the oxygen and acetylene, which is extremely explosive. ये लोग उधर जो बंदे काम कर रहे हैं उन्होंने छतरी लगाया क्योंकि उधर बहुत ज़्यादा धूप है गर्मी है और ये वो वेल्डिंग कर रहा है ये बहुत ही तेज गैस है जो एक्सप्लोर हो सकता है। With and the after they finish they need to go here. The washroom is here. ये लोग उधर काम करते हैं उसको थोड़ी देर के बाद इधर पानी मारने के लिए जाना पड़ता है। Now look, where is your truck? It's coming in the middle. अभी आप देखो ट्रक किधर है और उसका रास्ता वापसी जाने के लिए किधर है। You speed, he finish, and you finish. अगर आप लोग स्पीड किया तो वो भी खत्म हो जाएगा आपके। Okay, now what's this? This is 5 km. That's the speed.
if your gear is not working or you don't know where it's 5 kilometers, I'm here again from now. Look, I am walking faster than this. That's 5 kilometers. Yeah. Okay, this is 5 kilometers, guys. Okay? So I race him, I am faster. ये इसके साथ स्पीड किया है कि 5 किलोमीटर का गाड़ी में जा रहा है ये गाड़ी से ज्यादा तेज जा रहा है ना let's say hypothetically let's say for example that there is no mechanic and it's empty at night it's empty there is nobody ये रात के टाइम में इधर कोई नहीं है कोई मैकेनिक नहीं है बिल्कुल खाली है कहीं is it okay to speed ये स्पीड करना सही है या नहीं and why I will tell you why When you speed, there is mechanical tear or there is mechanical fault you do to your truck. Yes? Especially in the shop. We don't have enough space to turn. ये हमारे पास गैरेज में ये काम करने के लिए पूरा सही जगह नहीं है. Now what happens, especially if you are low. अभी आप लोगों ने ये चीज़ तो देखा होगा. Now you, as a driver, you didn't have the experience of actually sitting outside and listening to the tires, the spring, the equalizer bar, how it's literally cracking. The middle is cracking when you make a U-turn, when you have a load. When you have a load car either से काम करता है तो उसके spring, voice to leg कैसे आवाज करते हैं? जब भी आप लोगों का तो शीशा ऊपर करा होता है गाड़ी का नहीं सुनाई देता. Because you are sitting in the driver's seat and the engine sound is too loud, so you can't hear at the back. Now listen to this. Number one, your tire will be not aligned. It's not at the same line. अभी जो टायर है वो सीधे नहीं है जब भी आप इधर से टर्न करते हो Go bring a wheelchair. Oh. So guys, there will be too much. Lock it down. Guys. Now when you go inside, I will show you a video of a loaded truck coming and making a U-turn. I didn't talk to them. I let the driver do his own things. But I just sat down with the camera and took a video of his tire and I will show you, it's not a lie. And the tire is supposed to go this way. It's going this way. अभी हम लोगों ने एक इधर लोड गाड़ी का वीडियो बनाया है और ड्राइवर के साथ कोई बात नहीं किया उसको ये बोला है कि आप अपना मर्जी से इधर से जैसे काम करता है वैसे करो और उसमें वीडियो में ये दिखाया है कि ये टायर है जो वो सीधा लाइन में नहीं है Now, if mechanically, every time you make a U-turn, you're hurting your tires, even if you are the best driver. आप लोग इधर से कोई भी इधर काम करते हो तो वो टायर के लिए बहुत प्रेशर आता है But the only way to ease this pain is to slow down. There is no other way. इसको टायरों का थोड़ा प्रेशर कम करने के लिए ये चाहिए कि थोड़ा स्पीड कम होना चाहिए। रास्ते वाला स्पीड क्या प्रेशर होता है
Now, watch this guy. Look, just listen to me. Now, what happened is because of the freaking load, number one, you see at the tires here, this crack is flat. Now what happened is that this tire is not going straight anymore. It's doing this. Now you tell me as drivers. You put one tire, okay? You put too much weight. Watch this. Like you put this one there. This is a tire. You put this tire, turn on the light. You put this tire, this is your tire. Your tire, no load, so there is no load, it's going no problem, straight. Yes? Now imagine this. Imagine you put load, it's harder to move. Yes? ये load है. Load के लिए फिर इसके tire के ऊपर कितना pressure आएगा? Now imagine this. I am not only put load and I turn. You killing the tire from the bottom. And again, there is no way to avoid it. There is no way to make it not happen. It will happen. Even if you go 1 kilometer, it will happen. But you know, if you slow down, not only inside the garage, even outside, if you slow down and you make the U-turn, that would make your tires, that's gone. Trust me. Okay? Now watch this. Watch the tire. Look what's starting to happen to this tire. Look to this tire, what's starting to happen? There was no more load into it. उसका बोलने का मतलब क्या है? अगर 1 किलोमीटर का स्पीड से जाएगा ना डैमेज तो होगा, लेकिन स्पीड जितना कम होगा ना डैमेज उतना कम होगा. डैमेज तो होने वाला ही है. Guys, I need you when you come with a loaded vehicle, do this thing. Make a 3 points. Like don't make a sharp U-turn. Don't do that inside the garage. Even if it's empty, go straight, back up, and then go through in the back. Somebody will assist you. Tell them this is the proper way. Guys, listen to this. Guys. I'm the prospector. अभी यार लोग गाड़ी लेके लोड गाड़ी लेके आते हैं ना गैरेज में. तो एक ही टर्न में बाहर जाने का ट्राई नहीं करो उसको. एक बार गाड़ी को सीधा करो, फिर रिवर्स करो, फिर उसको एक टर्न देके फिर बाहर जाओ. ओके, स्पेशली इफ देयर इज समथिंग हियर. तब जब उधर एक कोई ऐसा गाड़ी खड़ा हो, ओके, ए साइड में, वाशिंग के साइड में अगर कोई गाड़ी खड़ा हो, तो एक ही टर्न में गाड़ी नहीं बाहर निकले, तो रिवर्स करके फिर सीधा करके फिर बाहर निकले. नाउ बिकॉज़ ही स्टार्ट टेलिंग फ्रॉम द यूनिट, हियर इज द स्ट्रेस पॉइंट, स्टार्ट टू बी हियर इन दिस एरिया. दिस इज द प्रॉब्लम हियर. Why we shouldn't speak inside the garage, guys? Do you know how bad it is? I'm not joking, this is facts. I had over 4 times almost 2 trucks crashing into each other inside the garage. In this garage, it's all. इधर दो बार दो गाड़ियों को एक्सीडेंट होने से बचाए अंदर गैरेज के. This is real. I did not give the driver fine. I did not charge the driver. I went to him and I said, "Your driver almost crashed the truck."
अभी कोई रैम का कोई फाइन नहीं किया, कोई उसका जब्त नहीं किया, कुछ भी उसके साथ चलाया नहीं, कुछ बात नहीं किया। उसका बॉस के पास गया, फिर उसको बताया गया आपका ये ड्राइवर गाड़ी एक्सचेंज करने वाले। एंड इन ऑल द केसेस इट वाज दिस वन इज बैकिंग अप वन ही वांट टू मेक अ यू टर्न और यू भी ये था कि सिर्फ स्पीड की वजह से था, एक गाड़ी रिवर्स हो रहा था और दूसरे ने उधर से गाड़ी तेज करके निकाल दी। Now I don't want any black points in my fire in this company. इधर ऐसा कोई भी बुरा काम नहीं चाहिए। And as much as you want a comfortable and safety environment inside your truck, outside the road, I want safety and comfortable environment for me and my company. ये आप लोगों को भी अगर अपना सेफ्टी और कंफर्ट और आरामदायक गाड़ी चाहिए और हमको भी चाहिए तो हम लोग भी मैकेनिक लोग हैं जो गैरेज में काम करते हैं। As soon as you leave the garage gate, this is not your problem. Go to whatever you want. We have to get the garage key car. When you come out, you have to make your own decision. That is your own decision. Your decision is your decision. I cannot see you, and this is not my authority anymore. That's Mr. Rami's authority. Yes. Because after that, the garage key car driving, there is no responsibility. He is not doing his job. Now I took so much time for speaking because it's the most important subject for me, guys. So, خلاص, we're gonna end it right now. Please, just no more speed inside the garage. Yes. ये टॉपिक को इधर खत्म करता है कि आप लोगों को ये बात बोलता है कि गैरेज के अंदर स्पीड नहीं करना। Now, just to make it official, anybody with speed, he will have fine inside the garage because we cannot take it anymore. Enough is enough. आप लोगों को ये उसके तरफ से भी बता देता है कि कोई भी ड्राइवर अभी स्पीड करेगा तो उसको फाइन किया जाएगा। Now you understand the reason why, you know, I have family, he has family, all of the welders have family, so we don't wanna, you know, die because one of the drivers backing up in a speed of 20 or 15 or 10. We don't. We want 5. I showed you what's 5, and I showed you new kilometer what's 5, so we want 5 kilometers in such a range. And it is not only when he says driver, it is not you drivers, it is anybody who is driving. No. और तुम ड्राइवर हो और ये गलत तरीका है, ये नहीं होना चाहिए और ये बात हम लोग ऊपर तक भी लेके गए, हम लोगों ने उस बात समझा दी उसको सही तरीके से कि ये नहीं होना चाहिए। गैरेज का ही मैं एक किस्सा सुना था आप लोगों को कि रिवर्स जब ही खड़ी गाड़ी है और गाड़ी आप रिवर्स में ले रहे हो गैरेज में, एक कॉमन सेंस क्या है कि हम गाड़ी का एक चक्कर लगाए और फिर उसको रिवर्स में निकाले बाहर, ये कॉमन सेंस सही। ये गलती गैरेज वाले ने की, नीचे बंदा काम कर रहा था और वो गाड़ी सीधा पीछे ले रहा है। क्यों ये क्यों हुआ? क्योंकि बार बार उसको ये चीज समझाया नहीं गया था कि ये करने से ये प्रॉब्लम होगा। पता हम सब लोग को है लेकिन जब तक वो याद नहीं दिलाएगा हमारा दिमाग जो है वो चीज स्किप कर जाता है, वो चीज भूल जाता है। ये इंसानी फितरत है और इसीलिए ये जब हम लोग ड्राइवर बोलते हैं ये सिर्फ आप ड्राइवर नहीं हो, ये मुझे भी लागू पड़ता है अगर मैं गाड़ी चलाता हूँ, ये रामी को भी लागू पड़ता है अगर वो गाड़ी चलाता है, ये वहीद को भी लागू पड़ता है अगर वो गाड़ी चलाता है, ठीक है? तो जब ड्राइवर हम लोग बोलते हैं तो आप ये नहीं सोचो कि ये सिर्फ मुझे बोल रहे, ये आप ये सोचो कि ये कॉमन रूल है, ये वर्ल्ड वाइड जो भी ड्राइवर है या जो भी गाड़ी चलाता है इंसान, ये उसके लिए लागू पड़ता है। सिर्फ आप लोग गलती करते हो ऐसा नहीं, हम लोग भी गलती करते हैं लेकिन वो समझाना जरूरी है कि ये क्यों नहीं होना चाहिए। Okay guys, now I'm just going to give you quick examples because you are our drivers. You are not, we consider you our drivers. You again, you are who's literally God put you reason to pay our salary. You are the one who go out there to bring our money. Tell them you are our drivers. So आप लोग हमारा driver हो. Okay, you are the one who go out. You know, God put you there. You go out. You make the money to pay our salary before your salary. Tell them.
कि आप लोग बाहर जाते हो, खुदा ने आप लोगों को हमारे पास भेजा, आप हमारे लिए बाहर जाके कमा के लेके आते हो, आपका सर्टिफिकेट पहले हमारा सर्टिफिकेट था। ओके, वी अप्रिशिएट योर सर्विस, वी रियली डू। If one of my mechanics, he doesn't come, it's okay. Garage runs, no problem. Yes? How much I lost? Nothing. The truck, all the trucks will finish and go. Yes. But if one driver didn't come, one full truck stop. एक अगर ड्राइवर नहीं आएगा तो पूरा गाड़ी एक गाड़ी है वो रुकेगा काम पे नहीं जाती। How much money? See? No money. It's problem. It's problem. One mechanic, no problem. One driver, big problem. एक मैकेनिक नहीं आएगा काम पर उसका इतना मुश्किल नहीं, एक ड्राइवर एक काम पर नहीं जाएगा तो उसका कितना बड़ा लॉस। That's why we were patient. Now we have one delivery company. You know delivery, the one they bring like tires and parts for us. Yes. अभी हम लोग बाहर से सामान खरीद करता है वो डिलीवरी करने आते हैं इधर लोग। One delivery company, they come to here, they speed up. You know what I said? अभी एक इधर कंपनी हमने सामान वगैरह उनका डिलीवरी करने के लिए आया, उसने अंदर गाड़ी के स्पीड किया। गाड़ी के अंदर उसने फिर उसके साथ क्या किया? I give them a warning letter and I tell them if it's happening again, it's gonna be cancelled. And they agree to sign 8,000 dirham in a product if ever it happens again. 8,000 दिरहम तक का सामान नहीं पे करेगा। स्वीट वाटर कंपनी 10,000 गैलन वाटर टैंक, दे कम हियर, आई सेड डू दिस, दे डिडंट लिसन, आई कैंसिल द कंपनी आउट, आई डोंट टॉक। अभी जो पीने वाला पानी हमारा इधर डिलीवरी करने आता टैंकर, उसने स्पीड किया इधर गैरेज में, उसको बात किया वो नहीं माना, contract cancel kiya because there is 1 million water tank company outside. Yes, because the water water tanker wala company but the drivers inside this room, they we didn't choose you just like this. Yes, you log log idhar hamara driver log idhar is room mein baitha hai, you all waise hi select nahi kiya hai, you all know you have to go through serious interview for a driving test with Mr. Raj, Mr. Mihor, Mr. Nawaz, Mr. Major, before we selected you. आप लोगों को चुनने से पहले आप लोगों को मालूम है आपका कितना हार्ड टेस्ट हुआ है, आप लोगों का रोड टेस्ट हुआ, फिर इंटरव्यू हुआ मिस्टर राज के साथ, मैं उसके साथ और मेजर के साथ। Good, so I know I'm talking to top drivers. That's the end of the story. ये हमारे सामने हमारे पास सबसे बेहतरीन ड्राइवर है। But now I got the problem with decoration. अभी जो गाड़ी के अंदर आप लोग सजावट करता है उससे प्रॉब्लम है। Now when it's come to decorations, finally bring chair, Guys, turn on the lights. Guys, I want to tell you a real story about decoration. Why we don't allow decoration? ये हम लोग गाड़ी के अंदर कोई भी सजावटी सामान लगाने से क्यों मना करते हैं? Some of you they like to put their like religion stickers. और कुछ लोग हमारे अंदर गाड़ी के धार्मिक चीजें लगाना पसंद करते हैं। It doesn't matter what's your religion. We respect all religions here. Our workshop staff, different religions. We हम लोगों को ये मारा कोई भक्ति बढ़ा लोग कोई से धर्म से हो सब सब के धर्म की respect करता है। No, but when you put that, I'm like I have my own religion too, but I don't put stickers based on my religion because number one, this is not your problem. मैं भी होता है अपना गाड़ी में कोई भी अपना धर्म का कोई भी स्टिकर नहीं लगाता है। क्योंकि ये तो पहला बात है कि ये हमारा गाड़ी नहीं है। Now, when you go out on the street, you are not only carrying stones and sand, you make an advertisement with your trucks. अभी आप लोग गाड़ी बाहर लेके जाता है, आप लोग सिर्फ पत्थर और नंबर लेके नहीं जाता है, आप लोग अपना कंपनी का एडवर्टाइजमेंट भी करता है। You will be surprised that maybe you're driving your truck and one small car beside you, maybe he owns a big transport company and he wants to deal with us. When you go and you put stickers and fun decoration, it doesn't look professional. ये
कि आप लोग रोड पर जा रहे हैं, आपके साथ एक गाड़ी जा रहा है, हो सकता है कि वो दूसरा कंपनी का गाड़ी में जो है वो हमारे को लोड देता है, हमारे साथ उनका काम करता है, लेकिन वो गाड़ी को देख के नहीं। You know, it's okay to believe in your religion, or it's okay to have your own decoration thing, but this is a personal thing, belongs to you. Do it after your work, but do not do it in the trucks. We have to go to the house, Now, some of you will tell me, what's the big deal if I put like curtains? For example, or if I put a sticker, why it's hurting you? Yes? आप लोगों के मन में सवाल हो गया कि ये क्या क्यों तकलीफ देता है अगर मैंने पर्दा अंदर लगा दिया है तो स्टिकर लगाया है Okay, now listen to this. This is real story. How can tell this about? आप लोगों को ये असली में जो हुआ है वो बताएंगे I have one example. I'm sorry, I'm not good at the drawing. इसका ड्राइंग थोड़ा अच्छा नहीं है Okay? We have one example. Sorry, I'll tell you what. Yes? एक दरवाजा में गाड़ी है The driver, he come and he complain. He said, the driver, speedometer is not working. Speedometer. Yes. गैरेज में गाड़ी आया और ड्राइवर ने कंप्लेंट किया कि स्पीडोमीटर काम नहीं कर रहा है. Is not working. Alas. Now we had the and the this is the speedometer and the kilometers. You know the kilometers. अभी ये स्पीडोमीटर है और उसके नीचे किलोमीटर रहता है मालूम है मालूम गुड किलोमीटर ओनली पॉइंट्स नो किलोमीटर्स किलोमीटर का पॉइंट इट्स ओनली शोइंग दस डॉट्स वी डिडंट सी एनी किलोमीटर्स इट्स जस्ट डॉट्स लाइक दिस अभी उधर कुछ भी नंबर नहीं आ रहा था सिर्फ उधर लाइनें आ रहा था ओके नाउ दैट्स द कंप्लेंट दैट्स व्हाट द ड्राइवर इज सेड अभी ये ड्राइवर का कंप्लेंट था नाउ आई स्पेंड मायसेल्फ लाइक आई हैव वर्क जस्ट लाइक ऑल ऑफ यू आई हैव वर्क But I spent almost 70% of that day, 70% of the first day, number one day, 70% of my time to look for the problem. उस दिन ये गाड़ी का प्रॉब्लम देखने के लिए पूरे दिन का 70% इसने उधर काम में लगाया प्रॉब्लम ढूंढने में. And you know what? With all the schooling and all the books I study and all the yes, some experience I have, I couldn't find it. इसने जो भी उधर पढ़ाई किया जो भी इसने काम किया एक्सपीरियंस है कुछ भी काम नहीं है I don't want the driver to lose his trip. I said, please go to your trip. Come back. तो ये ज्यादा था कि ड्राइवर अपना ट्रिप भी खराब ना करे उसको बोला है कि ट्रिप पे जाओ फिर बाद में आओ He come the next day. और ड्राइवर दूसरे दिन आया I spent again the second day to look for the problem. इसने फिर दूसरा दिन एक दिन पूरा लगाया उसका प्रॉब्लम ढूंढने के लिए I couldn't find it. तो फिर भी वो प्रॉब्लम नहीं आई टोल्ड हिम गो टू ट्रिप एंड प्लीज कम बैक बिकॉज़ आई वाज बिजी विद अदर ट्रक्स टू एंड दिस ट्रक इज ऑपरेटेबल आई डोंट वांट टू लूज हिज मनी यस अभी उस दिन भी इसका ये गाड़ी का काम प्रॉब्लम नहीं मिला और उसने ड्राइवर को बोला कि तुम मेरे ट्रिप के लिए और फिर वापस कॉल करना क्योंकि उसके पास दूसरा गाड़ियों का भी काम था और जो ये गाड़ी है ये काम पे जा सकता है इसमें कोई काम पे प्रॉब्लम नहीं था नाउ इन द थर्ड डे सेम ड्राइवर ही कम आई वाज फीलिंग ashamed, because you know, I study electrician, me, and I study computers and stuff as well, and I couldn't find the smart bulb. So the next day, when the car came, so both of them, I got a little shame, and because it was under electrical guy, study guy, the car guy, the computer guy, but it was a problem. Now we know as technician, when there is a problem with the speedometer, we know there is common problem. We know that there is a speed sensor. We go after the speed sensor, we change it. Khalas, problem stands. We know this in actives, for example. Yes? ये गाड़ियों में problem speed का आता है, हमको बढ़ाया है. लेकिन इसमें क्या मुश्किल आता है speed sensor का? हम लोगों ने वो भी change किया. Do you know what? I said the third day he's not going to go out until I fix the problem. अभी वो तीसरे दिन driver बोलता है कि मैं नहीं जाएगा जब तक ये गाड़ी का मुश्किल हल नहीं होएगा. For me to do this, I had to take the wire from the gearbox, open it. Tell them the actors have over maybe 600,000 wire inside. अभी जो ये गाड़ी है एक्टर्स गाड़ी इसमें 6 लाख से ज़्यादा वायरिंग है. Now listen to this. I had to go from the gearbox, open the sensor, the wire sensor, keep open it, open up the black color duct, all the way to inside the cabin. From inside the cabin,
you know, where is the side of the between the seat and the driver and the front? I had to open all of this. इसमें पूरा उधर गेयर बॉक्स के साथ चेंज उधर वायरिंग उतारा उसका कपलिंग अडाप्टर सब कुछ और जो शीशे के साथ साथ मोल्डिंग रहता है उसके अंदर भी वायर रहता है वो भी खोला नाउ गाइस डू यू नो व्हाट आई फाउंड ये आपका उसमें क्या मिला द ड्राइवर ही वांट्स टू पुट केरोसिन यस द ड्राइवर ही वांट्स टू पुट केरोसिन He only put small screw, one. That's it. अभी उसमें क्या प्रॉब्लम मिला कि ये ड्राइवर साइड में डोर के साइड में उसने ड्राइवर ने छोटा सा एक स्क्रू लगाया पर्दा लगाने के लिए. Watch this. There was inside that area there was wires. अभी वो जगह में ऊपर की साइड में इलेक्ट्रिकल का वायरिंग है. When he put the screw, this wire touched this. जब वो स्क्रू टाइट किया स्क्रू अंदर रुक गया तो वो उसने वायर को कट करके दूसरी वायर के साथ टच कर दिया नाउ लिसन टू व्हाट्स हैपेंड दिस वाजंट द प्रॉब्लम दैट व्हेन दिस हैपेंड इट्स क्रिएटेड शॉर्ट द शॉर्ट मेक द किलोमीटर फॉर दैट ट्रक इट्स गॉन एंड आई एम नॉट जोकिंग इट्स गॉन 100,000 किलोमीटर ओह व्हेन आई फिक्स जब ये गाड़ी का ये काम को सही कर दिया जो हमको प्रॉब्लम मिला उसके बाद क्या हुआ गाड़ी 1,00,000 किलोमीटर ऊपर चला गया एंड देयर इज नो वे फॉर मी टू ब्रेक इट बैक अभी उसको वापस सही करने का कोई तरीका नहीं नाउ द प्राइस फॉर दिस ट्रक इट्स 1,000 व्हेन समबडी कम एंड बाय इट ही वुड डू इट्स 1,000 किलोमीटर ये गाड़ी का कीमत है उसका डाउन चला गया जो भी 3 दुनिया का 100 किलोमीटर देखता है नाउ इफ यू थिंक आई एम फेकिंग ही वाज देयर Semir electrician was there. Go out. ये हम लोगों को मालूम है मैं भी उधर था मेरे को मालूम है कौन सा गाड़ी है और हमारा इलेक्ट्रिशियन भी है Now listen to this. Is it worth it? Yani you put one screw, just one screw. Maybe I'm not saying it's forget. Some of you will put just the thumb inside the cabin to put his picture or his friend pictures or any like decorations or anything. He wouldn't pay attention that there must be, or maybe there is wires, or there is something behind this. Even if there is nothing, you may hit electronic field, which will create problem. We have लोगों को ये तो मालूम नहीं अंदर किधर वायरिंग है केबिन के अंदर अंदर किधर से कौन सी वायरिंग किस साइड में जा रही है आप लोग उधर कुछ भी अपना कोई फोटो लगाता है कोई भी अपना सजावटी सामान कोई भी लगाएगा और वो वायरिंग खराब होएगा तो फिर भी गाड़ी में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा Do you understand? So now I wasted 3 times of the garage time. 3 days. उसने 3 दिन खराब किया गाड़ी के पीछे. And 100,000 over from the truck. 1,00,000 किलोमीटर गाड़ी भी over हो गई. Now I'm asking this. Do you think the problem finished? क्या सोचते हैं ये problem खत्म हो गया? No. You know why? Because we have our own system to check how, when do you need to change your oil, your grease? Yes. We have major service. इसमें पूरा गड़बड़ हो गया जो भी गाड़ी का ऑयल सर्विस का टाइम था मेजर सर्विस का टाइम था वो सब गड़बड़ हो गया कुछ मालूम नहीं होगा Then, so guys, the decoration, it does not, even if it's only stickers, after all, this is from the head office, they are not authorizing the stickers. They don't want no stickers, no decorations, no flag, no necklace, nothing. Your dash, nothing. जो भी है गाड़ी जैसा है वैसा ही होना चाहिए ये हेड ऑफिस की तरफ से भी आप लोगों को बताया गया है कि गाड़ी में अंदर कुछ भी सामान नहीं लगाना स्टिकर भी नहीं लगाना यस गाइस सो नाउ वी हैड एन इंसिडेंट हियर आई वांट टू क्लियर दिस टू वी हैड एन इंसिडेंट फॉर टू ड्राइवर्स और एक्चुअली इट वाज वन ड्राइवर हु हैड अ डेकोरेशन एंड इट वाज समथिंग टू डू विद हिज रिलीजन यस तो ये आप लोगों का मामला है इधर आप लोगों के साथ एक ड्राइवर का मसला हुआ था We pulled it out, and the next thing, you know, those guys they got mad because we pulled it out, and that was the direct order from the manager. Pull it out. We, जब वो सामान हम लोगों ने उतारा तो वो ड्राइवर बहुत गुस्से हो गया. The end of the story, these two drivers they come physically to fight with us from the manager. अभी वो दो ड्राइवर इसके साथ झगड़ा करने के लिए गैरेज में आए. The next day they got fired.
ये वो दूसरे दिन उनको कैंसिल करते हैं because we, again we want safe and comfortable zone environment and that's not comfortable neither it's safety for us अभी हम लोगों को अपना जो भी वातावरण है वो हमको सेफ चाहिए कोई भी लड़ाई झगड़े वाला नहीं चाहिए कुछ भी ऐसा नहीं and when I say no to corruption when it's come to religion listen to this carefully I am Muslim and I'm telling all the Muslims here you are not allowed to put Allah name in the dish अभी आप लोगों के सामने बोल रहे हैं मैं मुस्लिम है और मुस्लिम लोगों को सबको बोलता है कि अल्लाह का नाम गाड़ी के अंदर वो स्टिकर नहीं लगाने का all religion are the same if we treat this Christian or Muslim or Hindu or Sikh all the same please do not put anything to do with your religion because we will pull it out don't सब धर्म हमारे लिए एक जैसा है सब धर्म का इज्जत करना है लेकिन कोई भी बंदा अपना धर्म का कुछ भी सामान अंदर नहीं लगा क्योंकि हम लोग उसको बाहर निकाल देंगे फरास गाइस डू वी अंडरस्टैंड व्हाई वी डोंट नीड टू करेक्शन सर यस ये आप लोगों को मालूम होगा हम लोग क्यों नहीं डेकोरेशन करने देता सर गाइस So the message said, what's up, what changed? Because Ramina is coming back. Khalas. He's coming. So Khalas, the correction is good. Guys. Today is my day off. And I'm not getting paid for this. You know, and I just do out of, you know, respect to you. Like I want to clear this misunderstanding. अभी हम लोगों के बीच में जो भी गलत फहमी है वो लोग हम लोग को दूर करने के लिए इधर मीटिंग रखते हैं एंड फॉर द थर्ड टाइम मोस्ट ऑफ यू आर ओल्डर देन मी अभी कुछ लोग आप लोगों में से जो है इसकी उम्र से ज्यादा बड़ा है नाउ आई हैव अ मीटिंग विद माय मैकेनिक एवरी वीक हियर ट्यूसडे एवरी वीक अभी हम लोग मैकेनिकों का मीटिंग होता है हर मंगलवार को इधर दे आर नॉट अलाउड टू ब्रीथ वो कुछ भी एक दूसरे के साथ बात नहीं करता है नो फोन्स नो टॉक नो नथिंग Don't do this. So let's try to behave the same. But now, there is something, there is one more problem we have, is standing at the door. अभी एक और बड़ा मुश्किल है जो गेट के पास खड़े रहते हैं We don't want the drivers to stand at the door. हम लोगों को गेट के पास ड्राइवर को नहीं खड़ा होना चाहिए. He will ask me why, what's the big deal? I'll tell you what's the big deal. ये आप लोगों को बताएगा क्या मुश्किल है. Now, in the beginning of time, there was no drivers allowed to stand in the door because simply we make a room for you which is have AC, which is have TV some of you ask for tea, I put tea there, right? But whatever you need Yes? अंदर क्या हुआ था कि गेट के पास ड्राइवर लोगों को खड़े होने का इजाजत नहीं था ओके ओके गाइस यस क्योंकि हमारे पास इधर एक ड्राइवर रूम है उसमें एसी लगा है टीवी लगा है और कुछ लोगों ने बोला कि उधर चाय का सामान चाहिए तो उधर सब कुछ रखा गुड सम ऑफ द ड्राइवर दिस सेड वी डोंट लाइक टू सिट इनसाइड द रूम आई वांट टू सिट आउटसाइड यस कुछ ड्राइवरों ने उसको जवाब दिया कि वो रूम के अंदर बैठना पसंद नहीं करते वो उधर ही बैठना पसंद करते अगेन वी आर नॉट कंट्रोलिंग यू वी टॉक अबाउट सेफ्टी एंड वी टॉक अबाउट कंफर्ट नाउ When you stand at the door, you under literally you under the sun. Yes. We आप लोग उधर गेट के पास खड़ा है तो कितना धूप है उधर. So what we did is we let you move inside the garage behind the security safety officer safety room and we built you a place there and we put chairs for you sit under the sun. So inside the garage. अभी जो लोगों को उधर पसंद था इसके लिए फिर उधर सिक्योरिटी ऑफिस के साथ जगह बनाया उधर कुर्सी वगैरह लगाया धूप में जो बैठना पसंद करते थे उनको उधर बैठने के लिए Guys, please let me let's repeat this again. Anybody have a question or comment, please just let me finish and then I will listen to all of you. अभी आप लोगों के पास किसी के पास भी जो सवाल है वो इसको अपना बात खत्म करने दो फिर आप लोग जो भी पूछना है बोलना है वो बोल सकते हैं I know that for time देगा I know that I am talking about sensitive subjects that some of you don't like but I am here to explain why आप लोगों को जो भी ये पॉइंट बता रहा है कुछ लोगों को ये नहीं पसंद है लेकिन वो बताएगा वो क्या है उसका कारण ओके नाउ व्हेन यू स्टैंड एट द डोर यू डिलेइंग आवर ऑपरेशंस वी डोंट हैव टाइम इनसाइड द गैराज अभी आप लोग उधर गेट के पास खड़ा होता है तो हमारा काम के लिए रुकावट बनता है
We are working for you. We are working for you, basically, yes. अरे हम लोग इधर क्यों काम कर रहे हैं आप लोगों के लिए? 8 a.m. we have meeting every day. Come 8 a.m. you will hear the bell ringing 3 times. Sure. हम लोगों को सबको ज़्यादातर मालूम होगा 8 बजे हम लोग काम पे आते हैं उधर रिंग होता है मीटिंग होता है. Now the gate is extremely busy area. Trucks in, trucks out. Load in, load out. Parts in, parts out. Garbage coming. Sewage tanks coming. Sweet water coming. 24 hours. जो गेट है बहुत बिजी रहता है उधर से गाड़ियों का अंदर आना जाना बाहर से डिलीवरी का सामान वाटर टैंक ये सब गाड़ियां आना जाता है. Now we done this one until now again and we asking nice we went there. Please sir don't stand at the door. Please sir don't stand at the door. I talk like over a million times and they don't answer. अभी लोगों के पास हो जाता है बार बार उधर जाता है आप लोगों के साथ बात करता है कि उधर नहीं बैठो उधर नहीं खड़े हो जाओ. So we told them, okay, you are from, they said, no, we don't like the home. Okay, we built one place behind the security office. And still, they don't want to sit there, they want to sit there. They want to sit outside the door. There is no technical reason for you to sit outside the door. And it's extremely not comfortable for me. I drive truck myself outside. When I come outside, I see two drivers coming from the side. And two drivers, I shouldn't pay attention for all of this. The only thing I should pay attention when I come outside with the truck is my last tire fixed in the car. That's all. अभी लोगों को बहुत सारे को बोला है कि उधर जाके ड्राइवर रूम में बैठो वो बोलते हैं हमको नहीं पसंद है तो उधर जो जगह बनाया उधर भी बैठना पसंद नहीं है वो गेट के बाहर पास बैठना है क्योंकि उधर से गाड़ियां आना जाता है वो जब भी वो गाड़ी लेके आता है उधर से उसको उधर से ड्राइवर दो इधर से आ गया दो इधर से तो ड्राइविंग में प्रॉब्लम होता है और अगर पीछे से कोई आ गया तो उसका पाँव के ऊपर पीछे का टायर चढ़ गया तो क्या. So you're detaining us when you stand there for no reason. उधर खड़े होने का बैठने का कोई रीजन नहीं है. यू नो इफ यू लाइक द एसी गो सिट इन द ड्राइवर रूम. आप लोगों को एसी में बैठना है तो इधर ड्राइवर रूम है उसमें जाके बैठ सकता है. इफ यू लाइक द हीट गो सिट बिसाइड द सिक्योरिटी रूम एंड इट्स जस्ट वी. अगर धूप में बैठना पसंद है तो सिक्योरिटी वाले ऑफिस के साथ जो जगह बना गया है उधर बैठ सकते हैं. इफ यू डोंट लाइक बोथ ऑफ देम इट्स फाइन विद मी बट प्लीज नॉट इन द गेट नॉट इन द ग्रास नॉट बिहाइंड the garage. I'll show you the pictures now. Not behind. No. Go to the intersection. Go to the street. The main street. Go sit there. It's fine with me. अभी अगर आप लोगों को इधर रूम में बैठना पसंद नहीं है और गेट के पास जो सिक्योरिटी गेट के पास बनाया है जगह उधर बैठना पसंद नहीं है तो उधर नहीं बैठो तो आप लोग इधर से बाहर सड़क पर जाके जिधर मर्जी बैठ सकता है लेकिन वो गैरेज का जो एरिया सामने फ्रंट गेट का उधर नहीं बैठो. ओके गाइस Some guys they sit here. See, turn off the light. Some of you like to sit here. Yes. Most of you they like, or most of the drivers. Sorry, they like to sit here. Yes. बहुत सारे लोग हैं जो उधर बैठते हैं. Now the problem is we keep going this in out. If you standing here and some driver standing here and some they standing here, how do you want me to come out of the truck? How do you want me to drive safe? इधर पूरा आप लोग रश रहेगा ड्राइवर इधर बैठा होगा उधर बैठा होगा चार उधर खड़ा होगा तो इधर से सेफ ड्राइविंग कैसे होएगा. ओके व्हेन आई कम आउट विद द ट्रक माय आईज ओनली शुड बी इन द मिरर नॉट फॉर माय टायर नॉट टू हिट द कर्व द स्ट्रीट दिस वन दैट्स इट. देखो जो देखा रहा है गाड़ी वगैरह अंदर से बाहर लेके आ रहा है तो उसका होता है कि वो उधर गाड़ी का टायर है जो उसके साथ टच ना हो. Now, if some of you, they don't like here, they don't like inside, they don't like, see here, this area, this is street, go stand there, it's fine. या किसी को उधर नहीं बैठना पसंद है इधर नहीं बैठो वो जो एरिया दिखाया उधर जाके बैठो उसको कोई प्रॉब्लम नहीं. Give me my area so I can move, not my trucks. Give me the area so I can get your trucks. Because if it's not your truck, it's his truck. If it's not his truck, it's his truck. So it's one of your trucks. I need to get it out and to fix it for you. जो भी है इधर से हम लोगों को अपने आप लोगों का गाड़ियों का काम करना है. आप लोगों का गाड़ियाँ अंदर बाहर करना है. काम करने के लिए लेके आएगा बाहर लेके जाएगा तो हमको वो रास्ता क्लियर चाहिए. So at the end of the day, we are not disrespecting you, or we are not controlling you. It's just we are trying to make our job faster for you, so we can't go every day home, you know, at 7:30. We don't
tell them we don't go home at 7:30. Tell them we are not controlling. ऐसा नहीं है कि हम लोग आपको लोगों का रिस्पेक्ट नहीं करते, हम लोग ये चाहते हैं हम काम जल्दी हो और फास्ट काम हो और हम लोग घर को जल्दी जाए। पूरे 7:30 बजे हमारा छुट्टी है, लेकिन हम कभी भी 7:30 बजे खत्म नहीं किया था। एवरी डे वी वांट टू गो लीव द गैराज, नो ट्रक्स, एवरीबॉडी गो टू वर्क, बट द प्रॉब्लम इट नेवर हैपेंड। एवरी डे देयर इज मैकेनिक लेट अंटिल 8 or 9 o'clock or 10 o'clock or 11 o'clock, अनदर वी हैव टू पे ओवर टाइम, वी कैनॉट वर्क दिस वे। काम करने का कोई मुश्किल नहीं है, लेकिन हर दिन लेट होता है काम के लिए और मैकेनिक लोग कभी टाइम पे काम दे नहीं जा पाता, उसको ओवर टाइम भी करना पड़ता है, बहुत मुश्किल होता है। ओके, नाउ देयर इज वन मोर थिंग इज रिलेटेड टू दिस, सम ऑफ यू दे इंसिस्ट ऑफ पार्किंग इन दिस स्ट्रीट, और आई एम वेटिंग फॉर यू। कुछ लोग ये रास्ता में बैठा है, यस, सम ऑफ यू वांट टू, now I'll show you more videos, but this line here, this line only for diesel, ye wala idhar se jidhar se gaadi aayi ye line sirf gaadi aur diesel ke liye jo aata hai uske liye, आप लोग क्यों लेफ्ट की तरफ जाना है, राइट की तरफ क्यों नहीं जाना है, जब गाड़ी अंदर से बाहर जाएगा। Yes.
I don't speak Indian, but I know he said the right thing. I know he said the right thing. When you go right, there's diesel line and this is loaded. ये लोडेड गाड़ी है ये राइट साइड में जाएगा तो उधर डीजल वाला लाइन का गाड़ी खड़ा है सो ये लेफ्ट साइड बिल्कुल खाली है बाहर जाने के लिए एग्जैक्टली लेफ्ट साइड बिल्कुल खाली इफ लेफ्ट साइड इफ यू कम एंड यू पार्क इन द लेफ्ट साइड हाउ इज गोना बी बिल्कुल खाली एंड ही हैज पुट अ वेरी गुड पॉइंट ऑफ व्यू सेइंग नॉट ओनली द व्हीकल व्हिच इज स्टैंडिंग देयर इवन द हेड ऑफिस व्हीकल्स एंड व्हाटएवर इज कमिंग फ्रॉम देयर इट विल ऑब्स्ट्रक्ट द व्हीकल इफ ही इज गोइंग टू राइट Now, if somebody come and say, and some, maybe at least I would say the last week, guys, listen. And the last week, at least, we have maybe 10 drivers. They come and they insist of parking their truck there, right? And they say, only 1 minute for paper. Tell them. लेफ्ट साइड में दूसरा गाड़ी खड़ा किया और बोलते सिर्फ एक मिनट के लिए पेपर दस से पढ़ना है ना ऐसा बोलते नंबर वन देर इज नो गारंटी इज गोना बी वन अभी एक नंबर बात ये है कि उधर कोई गारंटी नहीं है कि आपको सिर्फ एक ही मिनट उधर लगे बिकॉज मे बी यू कम टू टेक मनी फ्रॉम एरिक दैट अकाउंटेंट एंड ही मे बी इज नॉट इवन देयर मे बी इज इन द हेड ऑफिस अभी आप लोग उधर जाएगा एरिक के पास पैसा लेने के लिए पर्ची लेने के लिए हो सकता है एरिक उधर नहीं है वो हेड ऑफिस में गया है करेक्ट सही है करेक्ट नाउ व्हाट अबाउट इफ यू पार्क देयर एंड यू स्टे देयर एंड दिस लोडेड व्हीकल व्हिच इज दिस मे बी दिस फॉर दिस हाजी ही वांट टू गो देयर डिडंट यू डिले हिम अभी आप लोगों का उधर गाड़ी अगर पार्क करेगा तो जो ये गाड़ी बाहर जा रहा है क्या आप लोग उसको देरी नहीं कर रहे फॉर व्हाट He needs to go to work just like you. वो गाड़ी जाएगा जैसा आप लोग काम पे जाते हो वैसे जाने के लिए हो. One day we had the truck parked there. Halas, the driver, I asked him, please don't park there. He parked there. Do you know what happened? अभी उधर एक गाड़ी खड़ा किया ड्राइवर ने उसको ड्राइवर को बोला जाके कि उधर गाड़ी नहीं खड़ा करो नहीं गाड़ी खड़ा करो. He blocked the whole area. We have to park the truck here. Wait. We have to park a small car behind. Well, I had to go to Mr. Rami to his office, or call Mr. Rami to please talk to the driver to move his truck. How much time will waste? The other said, "Pura gari uda rasta bas ho gaya." Or the other said, "Mr. Rami ko bulaya ke driver ke saath baat karo." Ye sab time kitna time laga? This is exactly what's happened. I asked him to move his truck. He said no. Gurjinder asked him to move his truck. He said no. Security asked him to move his truck. Driver said no. Only 1 minute me paper. I didn't want to engage with the driver because I have enough stress in our job. Not me, everybody in the workshop. We had the garage was full from aisle number 1 to aisle number 10. And by the way, my job inside the workshop, I have to go. After you give the paper, I have to go to 111. I keep going to the trucks. I keep checking the trucks. So I had no choice. I had to leave my work. I have to leave it. I block this truck. We block it. We brought one small car behind. I left everything. And then I have to walk to Mr. Rami's office. You know? Paul Rami, please come. Rami was busy. I left my job. I had to go to Rami, block the door. पूरा काम छोड़ के एक गाड़ी उधर खड़ा किया है उसको नहीं बात माना उसके लिए फिर ये एक और गाड़ी छोटा गाड़ी ब्लॉक किया फिर ये मिस्टर रामी के पास गया तो उधर रामी को भी काम है रामी भी फ्री नहीं था फिर उसको उधर से फिर भी उठा के ले गया ओके एंड देन रामी ही वाज बिजी ही कम मेबी आफ्टर 10 मिनट्स उधर से लेके आने के लिए पूरा 10 मिनट लग गया एंड द डोर वाज शट डाउन फॉर गुड 15 मिनट्स और ये जो दरवाजा था वो पूरा 15 मिनट के लिए बंद हो गया नाउ डू यू वांट मी रियली टू डू दिस डू यू रियली वांट टू डू दिस एंड कम एवरी टाइम यू वांट टू पार्क योर ट्रक फॉर 1 मिनट यू वांट टू पार्क दिस ट्रक फॉर 1 मिनट यू वांट टू पार्क दिस ट्रक फॉर 1 मिनट फ॔ यू टू शट डाउन द गैराज इज इट वर्थ इट अभी आप लोग सब कोई भी गाड़ी लेके आएगा एक एक मिनट के लिए बोल के उधर गाड़ी खड़ा करेगा और गैरेज का काम बंद कर देगा ये सही बात है या गलत यू हैव टू अंडरस्टैंड स्पेशली लोडेड व्हीकल एंड यू नो दिस मोर देन मी यू नीड टू टेक अ वेरी वाइड टर्न अभी आप लोगों को
मालूम है ये बात, आप लोगों को ये बात समझना चाहिए, आप लोगों को ज्यादा मालूम है कि लोडेड गाड़ी है उसको ज्यादा लंबा शूटर चाहिए। And something else, this was a problem, we fix it. पहले ये टूट चुका है फिर इसको बनवाया है। This is was straight here. ये सीधा था, इसको गाड़ी रन करने के लिए। We make it this way, so you may feel comfortable when you come with your truck and you make very wide turn. So no problem, tire come here. This is for you. ये सीधा कराया, पहले पूरा सड़क का भी ऐसा था। उसको टेढ़ा करवाया किसके लिए, क्योंकि गाड़ियां आप लोग इधर से टर्न करेगा तो सही जाएगा। We did not bring construction company, they took my mechanic to do this. अभी हम लोगों ने बाहर से कोई बंदे नहीं मंगाए थे ये काम करने के। The workshop. वर्कशॉप के जो मैकेनिक लोग हैं उन लोगों को पकड़ के ये काम करवाया। Watch this. This is exactly what I want. Take your space. See? Now if you park here, you block. He need to go more. If you park here, you block in this trucks. Tell him, if you park here. Now, some of you will say, tell them, some of you will say, I will park here. Here. बहुत सारे लोग बोलते हैं कि वो आगे थोड़ा आगे लेके जाके गाड़ी पार्क करेगा। If you park in this area, you block in this front, correct? तब भी जो कोई ये जो इधर गाड़ी खड़ा है, इधर जगह में गाड़ी खड़ा करेगा, तो आप लोग ये वाला गाड़ी को ब्लॉक करेगा। Good. Now listen to this. If you park here, yes, yes. If you park here, tell me what do you see here? What is this? What is this? आप लोग उस साइड में उधर पार्क करेगा तो ये गाड़ियों को देखो। What is this? This is tire puncture, you fix it. Yes? Tire puncture का कार है, जिसको फोन आएगा वो निकलेगा। Again, if you park here, somebody have tire puncture in Musaffa, you did it. अभी इधर पार्क करेगा गाड़ी, उसको ब्लॉक कर देगा, फिर उसको पंचर आ गया तो वो उसको ढूंढेगा कि इधर उसका कितना टाइम वेस्ट होएगा। So your time is not more valuable than other drivers. You all the same. ऐसा नहीं है कि आप लोगों का टाइम बहुत ज्यादा कीमती है दूसरे ड्राइवरों की वजह। गुड गाइस, आपका ड्राइवरों का जो भी टाइम है वो कीमती। डू यू अंडरस्टैंड व्हाई यू शुडंट पार्क एट ऑल, बिकॉज़ दिस इज टायर, देयर इज अ थ्री टन, देयर इज द अदर टायर कंपनी, देयर इज द अदर टायर कार, एंड देयर इज द इमरजेंसी रिस्पोंड यूनिट फॉर एक्सीडेंट दैट अल्लाह अल्लाह और फॉर मैकेनिकल प्रॉब्लम्स। ये उधर जो गाड़ियां खड़ा है ये बिल्कुल पूरा रेडी है जाने के लिए, और वो टायर वाला है और ये मैकेनिक लोगों के लिए गाड़ी है, फिर उधर से मेजर एक्सीडेंट कोई आता है तो उसके लिए गाड़ी है। उसमें पूरा सामान लोड करके ऐसे गाड़ियां खड़ा किया है ताकि कोई काम आए तो वह निकले। ओके, प्लस प्लस दिस एरिया वी डू टेस्टिंग फॉर योर ब्रेक्स। ये एरिया हम लोग इधर यूज करता है आप लोगों का गाड़ी का ब्रेक चेक करने के लिए। And we have rules and safety for this. So it should be two, usually it's two technicians sitting with one of the drivers. Okay? इधर लोगों ने इसकी अपना गाड़ी टेस्ट करने के लिए भी रूल बनाए हैं। And this test, we require a little bit speed. So we go out, because we cannot speed inside the garage. We go out, we speed, and we hit the brakes so hard in this area. If you are there, you're blocking me and my work too. हम लोग गैरेज के अंदर तो स्पीड मार के ब्रेक नहीं चेक कर सकते, क्योंकि गैरेज में हम लोग ब्रेक नहीं यूज करता, स्पीड यूज नहीं करता। बाहर आते हैं और इधर दो टेक्नीशियन रहता है देखने के लिए, वो फिर अगर इधर गाड़ी होएगा तो वो आप लोग हमारा वो भी काम को रोक दोगे। नाउ डू वी ऑल अंडरस्टैंड व्हाई वी शुडंट पार्क फॉर इवन वन सेकंड? वन सेकंड अभी आप लोगों को बताया ये बात, हम लोग इधर एक सेकंड के लिए भी गाड़ी खड़ा करने के लिए क्यों मना करता है? Do you understand this, guys? समझ आया आप लोगों को ये बात जो बताया? Now there is other things too. So we talk about standing at the door.